एक बड़ी सी पुरानी पेड़ की डाल पर रहती थी एक छोटी सी गिलहरी, नन्ही, फुर्तीली और अकेली। एक दिन तेज आंधी और तूफान आया। पेड़ के ऊपर बना एक घोंसला टूट गया और उसमें से 3 नन्हे-नन्हे चूजे नीचे जमीन पर गिर पड़े। गिलहरी ने नीचे देखा, चूजे कांप रहे थे, भीगे हुए थे और उनकी मम्मी कहीं दिखाई नहीं दे रही थी। पहले तो गिलहरी डर गई, अगर मैंने इन्हें उठाया तो। लेकिन अगले ही पल उसका नन्हा सा दिल बहुत बड़ा बन गया। वो नीचे उतरी, एक-एक करके तीनों चूजों को अपनी पीठ पर बिठाकर अपने छोटे से घर में ले आई। रात को तेज बारिश शुरू हुई, बिजली कड़कने लगी, हवाएं चलने लगी। गिलहरी ने चूजों को अपने पास लिटाया और अपने फूले हुए नरम बालों से उन्हें ढक लिया। खुद भीगती रही, ठिठुरती रही, लेकिन चूजों को गर्म और सुरक्षित रखा। सुबह होते ही चूजों की मां चिड़िया वापस आई। अपने बच्चों को जिंदा देखकर उसकी आंखों से आंसू बह निकले। वो धीरे से गिलहरी के पास आई और अपने पंखों से उसे प्यार से सहलाया। गिलहरी बस मुस्कुराई और उसकी छोटी आंखों में बड़ी चमक थी। और अगर आपको गिलहरी और चूजों की ये प्यारी सी कहानी पसंद आई हो, तो ऐसे ही दिल छू लेने वाले और मजेदार वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना मत भूलिए, ताकि अगली कहानी सबसे पहले आपके पास पहुंचे। मिलते हैं अगली दोस्ती और दयालुता भरी कहानी में। तब तक मुस्कुराइए, सीखिए और सुनते रहिए।